अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ रेहान। आप देख रहे हैं रेहान कुकिंग। अल्लाह बरकत दे आपके खानों में, आपके रिस्क में। आज फिर हाजिर हूँ एक बहुत ही ज़बरदस्त और आसान सी रेसिपी के साथ। आज बनाएंगे मैगी एक नई जायके के साथ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चले शुरू करते हैं बनाना। इसके लिए हमने 3 पैकेट लिए थे मैगी के, और उसके साथ एक प्याली ली है बंद गोभी बारीक कटिंग की हुई, आधा मीडियम साइज़ का प्याज बारीक कटिंग किया हुआ, शिमला मिर्च बारीक कटिंग की हुई, और गाजर वो भी बारीक कटिंग की हुई, 1 चम्मच लहसुन चॉप किया हुआ, 3 से 4 हरी मिर्चें बारीक कटिंग की हुई, और इसके साथ 2 अंडे लिए हैं। चलिए शुरू करते हैं बनाना। सबसे पहले एक बर्तन में पानी गर्म होने के लिए रख दिया था, उसके बीच में डाल देंगे मैगी को और इसके ऊपर ढक देंगे ढक्कन से। 15 मिनट तक के लिए इसे लो फ्लेम पे रख देंगे। जी नाज़रीन, 15 मिनट हो चुके हैं। मैगी जो है अच्छी तरह बॉईल हो चुकी है। अब इसका पानी निकाल लेंगे, आप जैसे आसानी से निकाल लें किसी भी छन्नी में। पानी निकालने के बाद अब इसमें ऐड करेंगे कुकिंग ऑयल। 1 से 1.5 चम्मच कुकिंग ऑयल ऐड कर देंगे इसके ऊपर, और इसको अच्छी तरह मिक्स कर देंगे ताकि ये आपस में जुड़े नहीं। अब एक कढ़ाई में ऐड करेंगे कुकिंग ऑयल। 2 से 3 चम्मच लिए हैं कुकिंग ऑयल। अब इसमें अंडे जो थे दोनों वो तोड़ के डाल देंगे, और अंडों के ऊपर ऐड करेंगे नमक। 1 चम्मच नमक ऐड किया है, और 1 चम्मच काली मिर्च का पाउडर वो ऐड किया है, और इसे अच्छी तरह फ्राई कर लेंगे अंडों को। फ्राई होने के बाद इसे निकाल लेंगे, और इसमें फिर दोबारा 1 से 1.5 चम्मच कुकिंग ऑयल फिर ऐड करेंगे कढ़ाई में, और इसमें ऐड किया है प्याज, और इसके साथ चॉप किया हुआ लहसुन वो ऐड कर देंगे, और इसे तकरीबन 1 से 1.5 मिनट तक फ्राई करेंगे ताकि लहसुन जो है वो हमारा फ्राई हो जाए। लहसुन के गोल्डन होते ही, ब्राउन होते ही आग को लो कर देंगे, और अब इसमें ऐड किया है बंद गोभी। इसको तकरीबन 35 से 40 सेकंड तक सिर्फ इसमें फ्राई करेंगे, और इसके साथ ही ऐड कर दिए हैं गाजरें। इसको भी तकरीबन 35 से 40 सेकंड तक हल्का सा फ्राई कर लेंगे, और इसके साथ हरी मिर्चें बारीक कटिंग की भी वो ऐड कर दी हैं, शिमला मिर्चें वो ऐड कर दी हैं, और इसे सिर्फ 15 सेकंड तक हल्का सा फ्राई करेंगे, और इसमें अब ऐड कर दिए हैं नूडल्स। इसे अच्छी तरह मिक्स करेंगे। तमाम सब्ज़ियाँ इसमें मिक्स हो चुकी हैं। अब इसमें ऐड करेंगे 1 चम्मच सिरका और 1 चम्मच ही सोया सॉस। इसके बाद 1 चम्मच ग्रीन चिली सॉस, और 2 से 3 चम्मच केचप के वो ऐड किए हैं। आप कोई भी केचप ऐड कर दें इसमें, और इसे अच्छी तरह मिक्स करेंगे। और नाज़रीन, आग जो है हमने बिल्कुल लो कर दी है, बिल्कुल लो फ्लेम पे। इसको अच्छी तरह मिक्स करने के बाद अब इसमें ऐड कर देंगे फ्राई हुआ हुआ अंडा। उसको भी अच्छा सा मिक्स कर लेंगे, और माशाल्लाह से हमारी जो मैगी है वो बिल्कुल तैयार हो चुकी है। सिर्फ 4 से 5 मिनट में ये तैयार हो जाती है, और बहुत ही ज़बरदस्त सी रेसिपी है। आप इसे घर में ज़रूर ट्राई करें।